रुको दोस्तों, हमें क्या पता था ये हमारी खुशियों का आखिरी दिन है। इसके बाद जो होगा वो हमें हैरान कर देगा और आपको भी, इसलिए वीडियो को पूरी देखो। असली खेल रात के 1 बजे स्टार्ट हुआ। हमने देखा ये पानी तो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है, बढ़ते ही जा रहा है, बढ़ते ही जा रहा है, बढ़ते ही जा रहा है। हमने इस पानी को रोकने की बहुत ज्यादा कोशिश करी पर हम रोक नहीं पाए। हमारे किचन में, बाथरूम में, हर जगह घुस गया। देखो बारिश भी आ रही थी और पानी बढ़ता ही जा रहा था और देखो घर में कितना ज्यादा पानी घुस गया यार। पर हमें क्या पता था ये तो अभी शुरुआत है, इसके बाद और बाढ़ आनी बाकी है। तो इसके बाद इतनी ज्यादा बाढ़ आई यार, जो हम पानी को रोक भी नहीं पाए और हमें अपना घर छोड़ के जाना पड़ा कहीं पे। जितना सामान हम बचा सके उतना बचा लिया, पर हमें जाना पड़ा जल्दी से जल्दी। तो अगली वीडियो में बताऊंगा इसके बाद क्या हुआ। तो अगली वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों।